स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। गाड़ी होंडा सिटी आई टेक है, पेट्रोल इंजन। और ये इस गाड़ी की इग्निशन सिलेंडर में एंटर करनी है और इग्निशन ऑन करना है। आप सब देखो सारे वार्निंग इंडिकेशन इसके क्लस्टर मीटर में आ जाएंगे। 1,12,000 किलोमीटर गाड़ी अभी तक चल चुकी है। इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है, जब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हैं काफ़ी ज़्यादा इंजन से आवाज़ आती है, कड़कड़ाने की, जैसे डीजल गाड़ी स्टार्ट हो रही हो इस तरीके की आवाज़ आती है। एसी ऑन करते हैं तो आवाज़ काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। एक्सीलेटर करते हैं उस कंडीशन में जो आवाज़ है काफ़ी ज़्यादा रहती है सिस्टम की, जैसे गाड़ी डीजल गाड़ी स्टार्ट हो इस तरीके की आवाज़ आ रही है। इस जगह इसका लीवर होता है जिसकी हेल्प से हम इसका हुड या बोनट ओपन करते हैं। ये आप सब देखो, इसका हुड या बोनट ओपन कर लिए गए। इस जगह इसका लीवर होता है जिसकी हेल्प से हम इसका हुड या बोनट ओपन करते हैं। इस गाड़ी में ये प्रॉब्लम, जैसे हम एक्सेलेटर करते हैं उस कंडीशन में एक आवाज़ आती है कड़कड़ाने की, जैसे गाड़ी डीजल गाड़ी नॉकिंग कर रही हो। ये आप तो देखो सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। जब हम एक्सेलरेशन करते हैं, एसी ऑन होता है, उस कंडीशन में पूरा सिस्टम इसका डिफेक्ट हो जाता है। ये कंडीशन है। जितना भी सिस्टम होता है इसका बेल्ट एडजस्टर का मैनुअल सिस्टम होता है, वो सिस्टम कंप्लीट इसका डिफेक्टिव है। तो आज की वीडियो में कंप्लीट हम डिफेक्टिव पार्ट को रिप्लेस करेंगे। गाड़ी है होंडा सिटी आई टेक पेट्रोल। ये आपको कंडीशन देखो, कभी साउंड आपको सुन सकते हैं। जितना भी सिस्टम है वो काफ़ी ज़्यादा लूज हो गया, जिसकी वजह जितना भी सिस्टम काफ़ी ज़्यादा कड़कड़ा है, जैसे कि डीजल गाड़ी स्टार्ट हुई। ये कंडीशन है। ये आप सब देखोगे इस जगह इसका नट्स दिया जाता है। आप सब देखो जो सिस्टम कंप्लीट फिक्स होता है, इस जगह आपको टूल यूज़ करना है और बेल्ट को कंप्लीट ऊपर की तरफ मूव करना है इस सिस्टम को, जैसे कि जितना भी सिस्टम है इसका बेल्ट का, वो सिस्टम कंप्लीट लूज़ हो जाएगा और बेल्ट ईजिली रिमूव हो पाएगा। आप सब देखोगे ये बेल्ट मूव होना स्टार्ट हो गया। ये आप सब कंडीशन देखोगे, जैसे ही हम सिस्टम को अपर की साइड मूव करते हैं, जितना भी सिस्टम होता है इसका ड्राइव बेल्ट्स, ये सिस्टम कंप्लीट लूज़ हो जाएंगे इस तरीके से। चलो, ये सिस्टम कंप्लीट लूज़ हो गया। अब सिस्टम को कंप्लीट नीचे की तरफ छोड़ देना है। बेल्ट्स को रिमूव कर लिए गए। इस जगह इसका पार्ट्स है जो कंप्लीट रिप्लेस किया जा रहा है। ड्राइव बेल्ट्स, एडजस्टर, ये दो पार्ट्स कंप्लीट रिप्लेस किए जा रहे हैं। आप सब देखो सिस्टम होता है इसका बीच में स्प्रिंग टाइप्स होता है, जब बेल्ट रोटेट होती है उस कंडीशन में ये कंप्लीट बेल्ट को एडजस्ट करके रखते हैं। इस जगह इसका डिफेक्टिव पार्ट्स है जो कंप्लीट रिमूव किया जा रहा है।
ये इसका डिफेक्टिव पार्ट है जो कंप्लीट रिमूव कर लिया गया। ये आप सब देखो सिस्टम को कंप्लीट रिमूव कर लिया गया। इस जगह इसका एडजस्टर है, मैनुअल एडजस्टर होता है जो कंप्लीट बेल्ट को एडजस्ट करके रखता है। जितना भी सिस्टम है इसका एडजस्टर का, ये सिस्टम कंप्लीट डिफेक्ट हो गया। जितना भी सिस्टम होता है अंदर इसका मैकेनिज़्म होता है वो सिस्टम कंप्लीट डिफेक्ट हो गया, जिसकी वजह से जब हम एक्सीलरेशन करते हैं उस कंडीशन में सिस्टम कंप्लीट नॉकिंग करता है, जैसे कि गाड़ी डीजल गाड़ी स्टार्ट हो रही हो। ये आप सब देखोगे इस जगह इसकी डिफेक्टिव बेल्ट्स हैं 5PK1145 इसकी फ़ैन बेल्ट। कंप्लीट एक बेल्ट होती है, जितना भी सिस्टम होता है कंप्लीट सिस्टम पे ये बेल्ट रोटेट होती है। इस जगह इसका पार्ट्स होता है टाइमिंग कवर पे, ये सिस्टम कंप्लीट होल्ड होता है इसका फ़ैन बेल्ट एडजस्टर। अंदर सिस्टम होता है इसका मैकेनिज़्म, वो सिस्टम कंप्लीट डिफेक्ट हो गया। 2 इसमें बोल्ट्स दिए जाते हैं। इस जगह आप सब देखो सिस्टम दिया जाता है जिसकी हेल्प से हम कंप्लीट बेल्ट को टाइट एंड लूज़ करते हैं। इस जगह से 2 बोल्ट्स दिए जाते हैं जो कंप्लीट टाइमिंग कवर पे टाइट होंगे, और जितना भी सिस्टम है इसका एडजस्टर का, ये सिस्टम कंप्लीट उस जगह होल्ड हो जाएगा। करते हैं सिस्टम को कंप्लीट फिट। गाड़ी है होंडा सिटी IVTEC पेट्रोल इंजन। ये आप सब देखोगे बेल्ट को कंप्लीट चढ़ा दिया गया और ये एडजस्टर हो गया लूज। ये आप सब देखोगे पार्ट्स को कंप्लीट रिप्लेस कर दिए गए हैं। एक बार रीचेक ज़रूर करना हर सिस्टम को, बेल्ट हर सिस्टम पे रोटेट होना चाहिए। अब हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और कंडीशन दिखाएंगे और इसको घर भेज देंगे और हम भी घर जाएंगे। चलो ये आप सब देखोगे, अभी AC ऑन करते हैं फिर आपको कंडीशन दिखाते हैं। अभी आप सब देखोगे AC ऑन हो गया। पहले जैसे हम AC ऑन पे काफ़ी ज़्यादा एक तो सिस्टम वाइब्रेट होता था, काफ़ी ज़्यादा नॉकिंग होता था। अब वो प्रॉब्लम इसकी बिल्कुल सॉल्व हो गई। आप सब देखोगे वो प्रॉब्लम इसकी बिल्कुल सॉल्व हो गई है नॉकिंग की। जब गाड़ी डीजल स्टार्ट होती थी ये कंडीशन थी, AC ऑन पे तो काफ़ी ज़्यादा सिस्टम नॉकिंग करता था, ये कंडीशन थी पहले। AC ऑफ कर दो। आप सब देखोगे जितना भी सिस्टम था इसका डिफेक्टिव पार्ट, उस सिस्टम को कंप्लीट रिप्लेस कर दिया गया। जैसे ही हम एक्सीलरेटर करते हैं ये सिस्टम ऐसे ऐसे वाइब्रेट होता है। पहले जितना भी सिस्टम था इसका इंटरनल सिस्टम मैकेनिज़्म, वो सिस्टम कंप्लीट डिफेक्ट हो गया था। जैसे हम एक्सीलरेटर हल्का सा भी करते थे सिस्टम में आवाज़ आती थी काफ़ी ज़्यादा, कड़ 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 कड़, जैसे गाड़ी डीजल में एक्सीलरेशन कर रहे हैं, ये कंडीशन थी। ये आप सब देखोगे फिटिंग फाइलिंग कंप्लीट हो गई है। ये इस गाड़ी की इग्निशन सिलेंडर में एंटर करनी है, इग्निशन ऑन करना है। गाड़ी 1,12,000 किलोमीटर गाड़ी अभी तक चल चुकी है। सारे वार्निंग इंडिकेशन इसके क्लस्टर मीटर में आ गए। गाड़ी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। आप सब देखोगे PRNDS, पार्किंग रिवर्स न्यूट्रल ड्राइव स्पोर्ट्स मोड। इस जगह इसका इंडिकेशन है फ्यूल का, इस जगह इसका टैकोमीटर है, बीच में स्पीडोमीटर आप सब देखोगे। बाकी इसमें क्लस्टर मीटर में कंप्लीट सिस्टम मेंशन किए गए। जब भी आप इग्निशन ऑन करते हो सारी वार्निंग इंडिकेशन इसके क्लस्टर मीटर में आ जाते हैं।
इंजन को स्टार्ट करना है, आप सब कंडीशन देख सकते हो। जैसे हम एक्सीलेटर पैडल को प्रेस करते थे उस टाइम पर काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आती थी गाड़ी में नॉकिंग की। एसी ऑन पे भी था, अब वो प्रॉब्लम इसके बिल्कुल सॉल्व हो गई है। ये थी होंडा सिटी आई वी टेक।